ये है जियो का रिसीवर जो सिग्नल को रिसीव करता है, यानी आउटडोर यूनिट है ये आपका छत पे लगेगा, बाहर लगेगा बालकनी पे। ये कुछ इस तरीके से दिखता है। जो इसका ब्रैकेट है, ये गुल्ली इसके पीछे लगेगी यहाँ पे इस तरीके से। और ये इसका वॉल माउंट। इसमें 2 पैच निकलते हैं और इसका मैनुअल।